बाबूजी, माई कहाँ बिया? माई, ए माई, कहाँ भइले? तन्नी सा दोपहरिया में आँख का लगलो चोकरे, कहाँ घट गइल तोहार? माई, हमार कपार पिरात बा, चाय की तलब लागल बाटे। अरे तो हम का करी? जाके भौजाई से चाय बनवा के पी काहे न ले तू? उ त महारानी सुतल बिया। का? महारानी सुतल है? आज हम उनके बताओ थी, उनका कुल सुतल हम निकालत थी। चल आओ तो उनके हम बताओ थी। आओ तो का है? सुनला है? हमेशा कहत रहला है ना कि पतोयन के पीछे पड़ रहिला हम। देख ले, सुन ले। अरे भाई, वो अकेले खटा दिया, कैसा आँख लग गई तो का हो गई? अच्छा, बहुत पतोहन का पछ लेवे वाला भल बड़ा। अरे जौने घर में मेहरारू दिने में सुतिया हो, वो घर में परापत कहाँ से पड़ी? लक्ष्मी कहाँ से आई है बोला? अच्छा, तू जाग गईलू तब भाषण देवे लगलू। का कला है? का कला माने का कहल चाहतो तू? माने हम सुतर रलिया, ये कहल चाहतो तू? ढेर ले पतोहन का पछ लेवे वाला। बहुत चर्बी चढ़ल इनके ना। आज उनका कुल चर्बी हम निकाल दे। बहुत सुतवैया भइल है ना, आज उनका सुतल कुल निकालब। चल रे, आज तो उनका कुल सुतल आज निकाल दे। आओ चलता। अरे महारानी, अरे कहाँ मर गईलू हो? कहाँ बाड़ू? कहाँ घुसरल हऊ? आओ तनी अम्मा जी। हरिया तपत है। टांग पसार के सूतल हुई है। अरे निकल बाहरे। आइल है हमरे घर सुत्ता बदेता है। हाँ अम्मा जी, का भइल? है अम्मा जी? अरे आरती उतारे के बा उतारबू? आवा उतार ला। का ई घर हमार धर्मशाला है? जौन यहाँ आइलू तू सुत्ते बदे? तो के मालूम ना बा कि जौना घरे मेरा दिने में सुताली, ओ घरे में लक्ष्मी ना रुकली। का हमार घर में नाश उतारू हो गलो का तू? अरे अम्मा जी, थोड़ा सा थक गइल रहनी, यही से आँख लग गइल। थक गइल रहनी हो महारानी? तका कोलू ना ले रहलू? कोलू के ले रहलू? अरे हमरे बिटिया कपारे में दर्द होता, तू एक कप चाय बना के ना दे सकलू? तोहार माई बाबू ये सिखा के भेजले हुए हमरे घरे में। अरे अम्मा जी, रुआ बात बात पे हमारे माई बाबूजी पे काहे चल जानी? अरे जौन कहे के बार वो हमरा के कही ना। और रहल बात चाय बनाओ के, तई भी तो बना सकता रही ना। का? इनके भी तो ससुराल जाए के बा, काहे ओजे जाके का करिए? अरे का कली है? तई फिर से कहता का कली तू? हम कैसे शिक्षा देबी तू? हमारे लेके चाय बनेबी तू हमके सिखाईबी? तू हमके सिखाईबी? तू हमके सिखावली है कौन? और हिम्मत कैसे? तू हमके सिखाईबी? तू हमसे चाय बनेबी? हमरे बिटिया चाय बनेबी? खबरदार, अगर जबान लड़ेबी रे तो तोर जबान खींच लेब हम। अरे हमार घर हो या हमार राज चली? तू कौन होली? तू जो अपने माई केन बोलिए, अपने माई से जाके जबान लड़िए। हमारे यहाँ तो एक ना चली, समझली? यहाँ ना चली। हाँ नहीं तो आइली हमने बिटिया के सिखावे हो, हम क्या सिखाई हैं? जा जा, ओई घरे में एक थरिया लेके ठूसा बैठ के, ओई में पसरा बैठ के। हेलो, भाई साहब। अरे होत का बा, हमार घर है, हमारे जन समझ में हम करब। आज के ना समझ में आवा, वो अपन अपन ठिकाना देख ले। हाँ हाँ देख ले अब ठिकाना। सुनी जी, अब हमें घर में 1 मिनट भी ना रह सकेले। अरे ना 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 बाबू, इतना इनका आदत है। तू तो समझदार हो ना, तो क्या ऐसा ना कहे चाहिए? ना बाबूजी, अब पानी सर से ऊपर हो चुकल बा, हम 1 मिनट भी ना रह सकेले घर में। अरे बेटा, घर छोड़ के गल ठीक नहीं के, आखिर यो तोहरे घर बाना। ए बेटा तू समझा ना, समझा। आनंदी, ज्यादा बाबूजी ठीक है कहत हूँ, ये छोट मोट झगड़ा पे घर ना छोड़े जाला। ना जी, छोट मोट के झगड़ा ना, ये रोज के ये धंधा हो गइल बा, रोज झगड़ा रोज झगड़ा। अच्छा जायदा, तनी दिमाग ठंडा करके सोचा तो। हमके जोन सोचे के रहल हम सोच लेनी। हम कह देनी हम एक घर में 1 मिनट ना रहब त ना रहब। अरे जा जा, अरे तो के यहाँ रोकत बारे? अरे ये जहाँ जाल चाहत
यहाँ क्यों तो के रोका ओका वाला ना हो, समझलू? करे मुंह का देखत बड़ रे, हाँ? लेके जो के हमरे आँख के सामने से हटाए के। ठीक बा जा थई चला। ए बेटा अरे जा जा। ए बहू तू गुस्सा थूक दा, तू तो जानत हो ना खाली बड़बड़ात रहले, एकरे मन में कौनो पंजा छक्का ना। ना बाबूजी ना, हमके सब पता चल गई। आनंदी ठीक है कहत रहनी है। अब एक घर से जाल जी ना तब मैं उनके समझ में आई। चला आनंदी चला। अरे जा जा, बड़ा इला हमके समझाओ बदे, ये हमके सिखाया हो। अरे जा, बड़ा हमके सिखाओ वाला भालो बा, इला हमके सिखाओ बदे। अरे ये हमार घर हो। अरे जा जा जाके जा जाके जा, हम तो हाथ गोड़ ना जोड़ो, हां हम सब पर गोड़ हाथ जोड़ो, सवाल या हमके सुधारा बदे। अरे जहां जाए को जाओ, कायदा जाके जहां जाए को जा, हम क्यों के रोके के वाला ना हई। कायदा हाथ गोड़ ना जोड़ो क्यों कहा, जाके जहां जाए को जाओ। देख ला हो सब हमके सुधारे आलो, हां हम क्यों के रोकम ना, ही हमार घर ये हमार राज चली। बड़ा लोग आयल हुआ, कायदा सबके दाबी में हम ना हई। सब आयल हमके शिक्षा देवे, सब हमके सिखाई। ये हमार घर हो, हमार घर हो, हमार राज चली। यहाँ आयल हुआ लोगन बड़ा। का बात बा? ये सब सामान लेके यहाँ घर में सब ठीक बा ना? कुछ बात भइल है का? हाँ भैया। का? आज अम्मा जी से झगड़ा भइला, वहाँ के हमनी के बहुत कुछ सुनौनी है। हर चीज के एगो सीमा होला, आप ही बताई। एकदम सही कहला तू लोग। अब माई के समझ में आई, ऐसे ही सुधरी है। तू लोग 2-4 दिन ऐजा रहबा ना तो उनकर दिमाग ठंडा हो जाए। हाँ भैया, अब हमने के यहीं पीछे रहल जी, जहाँ हमने के आराम करी ले जा। आवा चला अंदर चला। इनके घर के गजबे तमाशा बा। सुना ए बहनी, आज हमार पतो ना कलौजी बनौले रहलिया और का कैलस की बिहुआ ओही में छोड़ दिलस। और हमार मर्दवा जब खाए बैठलस त खिसिया गई। बाहरे पतोहियन गजबे हिया। अरे बहनी ऐजा बाड़ू लोगन, आवा बहनी आवा, बैठा बहनी बैठा। ऐजा बैठ के का करत बाड़ू लोगन हो? अरे का करल जाई, अपने घर के दुख सुख बतियावत रही और का। हाँ, अच्छा। ए बहन, सुनली हा कि तोहार छोटकी पतोहिया घर छोड़ के चल गई। हाँ? बतावा, इतना मन बारू, इतना हिम्मत दिखा देहली। अरे ना ए बहनी, अरे उनकरे का हिम्मत बा कि हमार घर छोड़ के चल जाइए। अरे वो तो हम ही उनकरा के घर से भगा देनी है, जान तारू, उनकरा के लात मार के भगाऊनी है। हाँ देखिए लोग 2 दिन में लुतरात के आ जाइए। हाँ नहीं तो ए बहनी सुना, ऐसे ही पतो रखे के चाहिए। तब ना तका जिया जब ले भाव से अब पतो रखत ताव से। हाँ। एकदम सही बात कहा। हे बहनी, अब हम चली ना तो हमारो घरे बहुत काम बाटे। जल्लू ना तो लोन बैठ के बतियावा लोगन। हाँ जायदा। बाकी छुटकी तोरा के घर छोड़ के ना जाए के चाहत रहल। का करती दीदी, रहुआ बताई ना। अम्मा जी हमके मजबूर कर देनी है ऐसा कदम उठावे खातिर। गांव समाज के लोग हमरे के बुरा कही, हमरे के बुरा कही। अरे छुटको चुप हो जा, मत रो, सब ठीक हो जाई। देखा उनकरा घरे में भी तो एगो बेटी बिया,
भगवान ना करे कि उनकर बेटी के ससुराल वाले भी उनकर बेटी के भगा दे, तब उनकरा के पता चली। ए छुटकी, अब मत रो, हाँ चुप हो जा। अब हम रखता नहीं, अपन ख्याल रखिए। रखत प्रणाम। माई के फोन। प्रणाम माई। हाँ बेटा, खुश रहा। आई हम का सुनता नहीं, तू घर छोड़ के बाजार में रहत बाड़ू, का हो गेल बा? अरे माँ, जाने लो ना हमरा सास के, उनका रोज रोज के नाटक से हम तंग आ गल रानिया। और ए बार तो हाथ पार कर देली, जाना तारू, हाथ उठा देली हमरा ऊपर। हमके समझ में आ गई कि अब इनका साथे हमार गुजारा ना हो पाए, ऐसे हम चले नहीं। अरे बेटा, कुछ भी होखे, लेकिन बेटी बहू के ए तरह चौखट के बाहर गोड़ ना निकाले के चाहिए, बड़ा अपशगुन होला। लक्ष्मी जी नाराज हो जाली। लेकिन माई, हम घर से गोड़ ना निकलती ना तो उनका चाल चलन ऐसा रहा ना कि वो घर से हमार लाश निकली। अरे बेटा, शुभ शुभ बोला, ऐसा ना बोलल जाला। अच्छा जायदा कुछ भी होखे, वो तो हर महतारी है। अच्छा समय देख के उनके मना लिहा, ठीक बा? ठीक बा। अच्छा सुना बेटा, कल रक्षाबंधन के त्योहार हा, राखी बांधे जरूर आ जाइहा। ठीक बा माई, हम आई। प्रणाम। खुश रहा।